वेल्डिंग करते समय धुआं धुआं का जला ट्रक पीलीभीत। रिपोर्ट कृष्ण गोपाल मिश्रा। माधो टांडा कस्बा के बीच से गुजरने वाला माधो टांडा खटीमा मुख्य मार्ग पर एक वर्कशॉप पर वेल्डिंग करते समय ट्रक में आग लग गई, जिससे ट्रक धू करके जलने लगी। आग पर बड़ी मुश्किल से काबू पाया गया। माधो टांडा खटीमा मुख्य मार्ग पर बिजली घर के सामने त्रिलोक सिंह की वर्कशॉप पर एक मिस्त्री एक ट्रक की बिल्डिंग कर रहा था। तभी ट्रक के डीजल टैंक में अचानक आग लग गई। आग लगने से डीजल टैंक फट गया। आग ने और विकराल रूप से लिया। पूरी तरह से ट्रक आग की चपेट में आकर धू करके जलने लगे। लाइव देखिए, ट्रक की टायर धमाके के साथ फटने लगे, जिससे राहगीरों में अफरा तफरी मच गई। आस पड़ोस के एवं राहगीरों ने बड़ी मुश्किल से आग पर काबू पाया गया। जब फट जाएगा फट गया, एक टायर फट गया। पन्नी खींच ले टायर फटेगा।